और जी अस्सलाम वालेकुम। लो प्यारे भाइयों, पहली फ़ीमेल का शौक करें और मेल का शौक करें। आँख देखें ज़रा, नीले, ठीक है जी। जी प्यारे भाई, ये फ़ीमेल का शौक करें। ये देखें जी, 4 पीस हो गए। ये कबूतर की आँख का शौक करें ज़रा, और ये पर देखें जी। ब्रदर ये शौक करें, ठीक है जी। जिस भाई की समझ में आए मेरे साथ रब्ता करें। लोकेशन लाहौर शहर कारगोवाल पाकिस्तान। मेरे भाई चेक कर लें आप।